ऑलराइट गाइस, हाईवे से हमने अभी एक राइट टर्न लिया है, अभी अंदर की तरफ जा रहे हैं। नाउ दिस इज़ ऑल वन लेन। इट विल टेक 1 hour 21 minutes टू रीच द होटल। अभी 70 किलोमीटर में अभी बोला है लीड को कि एक अच्छा कोई जगह है तो एक ब्रेक भी ले लेंगे, मस्त निसर्गाचा आनंद घेऊया। और मेरा गोप्रो का कोई भरोसा नहीं है कब क्या बंद हो जाएगा। I think they're forming the group again with slow riders and fast riders. तो यहाँ पे स्लो राइडर्स जिसको पसंद है स्लो राइडिंग तो वो उधर जा सकते हैं, जो फास्ट राइडिंग कर सकते हो इधर आ सकते हैं। वाह, हाँ मस्त था घाट। अभी और थोड़ा सेक्शन बाकी है। एंड दीज आर द गाइज मैन, क्या बात है, ऑसम। फोटो निकालने का काम अपना है। अभी यहाँ दिस इज़ द लास्ट पेट्रोल पंप टू विलास जो बीच है हम लोग जो जा रहे हैं। तो आगे पेट्रोल पंप मिलेगा नहीं, तो अभी से ही फुल टैंक कर देंगे। अभी ऑलमोस्ट हाफ टैंक हो चुकी है मेरी गाड़ी। तो या भाई साहब क्या घाट है भाई साहब, मज़ा ही आ गया है।
अभी गाइस द टाइम इज़ 10:11 इन द मॉर्निंग। अभी 37 मिनट्स और बचे हैं, 26 किलोमीटर टू द होटल। द क्लाइमेट इज़ हॉट, ह्यूमिड, बट ऐसा सन का चटका नहीं बैठ रहा है। मेरे पीछे ही शलमन और जिम भी है, अभी इंटरकॉम में कनेक्ट नहीं कर रहे। एंड लुक एट द सीनरी मैन यार, सो अमेजिंग, मस्त यार। कोंकण साइड का मज़ा ही कुछ और है, से रोड्स, घाट, हाय हाय हाय। और हवाएं जो चल रही है ना, थोड़ी ठंडी ठंडी सी है, हल्की हल्की, मज़ा आ रहा है। या फिर मैं पसीने से भीगा होता हूँ, मेरे को हवा ठंडी लग रही है अंदर। और ये ट्विस्टीज़ एक नंबर, पिछले आधे 1 घंटे से हम लोग ट्विस्टीज़ ही कर रहे हैं और फोटोज़ निकाल रहे हैं। वाह मज़ा ही आया। ओह मान, दैट्स अ स्टीप वन। Ralcos are, you know, surprisingly performing very well today. हेलमेट का वाइज़र अब करना ही पड़ता है, नहीं तो अंदर ना इतनी गर्मी हो रही है हेलमेट में, फूफ हो रहा है, फूफ, कांट इवन ब्रीथ। इसलिए मैं ज़्यादा मोटो व्लॉग भी नहीं कर रहा, बहुत ज़्यादा फटे गर्मी है भाई। बट कल का व्लॉग बहुत एक्साइटिंग होगा, पूरे डिटेल्स में समझाऊंगा कि क्या चल रहा है वहाँ पे, टर्टल बीच में क्या क्या होता है, क्या है, क्यों है, थोड़ा ज्ञान बांटेंगे हम, क्या होता है। Alrighty then, this is the hotel, Hotel Royal Green. उतारी है ना, बस बस। Okay guys, we have reached the room finally। यहाँ पे सामान सब रख दिया है और यहाँ पे बैठे हैं हमारे पार्टनर्स, रूम पार्टनर्स। ये है मिस्टर भावेश फ्रॉम पुणे, ये है जिम बॉय एंड शलमन। थोड़ा सा सिनेमैटिक शॉट्स देख लीजिए जिम बॉय का, कैसा बैठा है वो। यहीं पे समाप्त करते हैं, नीचे जाके लंच करेंगे, उसके बाद में हम लोग बीच पे जाने वाले हैं शाम को, और फिर शाम को थोड़ा सा स्विमिंग पूल और ये सब आइटम करने वाले हैं शायद से। GoPro में ज़्यादा मैं शूट नहीं कर पाया क्योंकि बैटरी में कुछ इशू है या फिर उसका केबल में या मेमोरी कार्ड में कुछ तो भी इशू है, तो काफ़ी ज़्यादा हैंग हो रहा था। तो जितने शॉट्स ले सका मैं ले लिया। बहुत ज़्यादा गर्मी, आई थिंक अराउंड 38, 39, 40 के आसपास होगा। अभी जो अगला वीडियो आएगा वो होगा पूरा बीच, टर्टल बीच के बारे में और क्या होता है उधर, उसके डिटेल्स होंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक दबा दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। अंटिल नेक्स्ट टाइम यू गाइस, टेक केयर, बी सेफ, कीप स्माइलिंग एंड ऑलवेज रिमेंबर वन थिंग, यू गोट टू लिव वन लाइफ, यू गोट टू लिव इट। Adios amigos।